ब्रेकिंग लालकुआं क्षेत्र में बारिश ने मचाई भारी तबाही। लालकुआं रेलवे ट्रैक पर भरा पानी। जलमग्न हुए कई इलाके। काशीपुर रेलवे ट्रैक स्थित जंगल में टूटा नाला। जंगल का पानी रेलवे स्टेशन में घुसा। रेलवे स्टेशन पर आने वाली सभी ट्रेन रोकी गई। काशीपुर ट्रेन भी रोकी। काठगोदाम तक आने वाली सभी ट्रेनों को रुद्रपुर में रोका गया। कुछ ट्रेनों को किया गया निरस्त। रेलवे प्रशासन ने दी जानकारी। गौलांदी का जलस्तर बढ़ने से बिंदुखत्ता में हुआ भू कटाव। शांतिपुरी क्षेत्र में बढ़ा नदी का पानी।